तो पीछे मत देखना तुम सब, अब देख सकते हो इन सब ने बहुत सी आइटम रखे हुए हैं, चीजें, सामान है, पनिशमेंट भी है, सब कुछ है। तो कोई पहले खोलेगा? भाई रश्मि खोलेगी। रश्मि आजा भाई। रश्मि जो इससे पहले खोलेगी ना, देखते क्या निकलता है। रश्मि, ओ अंडा फुटा। रश्मि देख फटाक से क्या है उसमें पर्ची में। अरे देखना। ओ तेरी तो 88,000 रुपये मिल गए तेरे को तो। और अब भाई ये कुमकुम आएगी। कुमकुम तो खोल फटाक से। कुमकुम भाई एक घंटे को फोड़ती है ना, तो उसमें पर्ची निकलती सीधी से एक एक पर्ची निकलती है। उस पर्ची को जो खोलती है ना, तो वो भी मुस्कुराने लगती है भाई, क्योंकि उसको ना एक हार वाली पैसे की लड़ी मिल जाती है। और भाई ये साहिबा आती है, और साहिबा जब एक को काटती है ना बड़ी देर के बाद, तो साहिबा बड़ी सोच समझ के काटती है। जब भाई उसको पर्ची निकलती है, गुस्से में भी रहती है पहले से। पर्ची देख के भाई मुस्कुराना आ जाती है, क्योंकि उसमें घड़ी होती है भाई रोलेक्स की।